हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। दोस्तों, आज मैं खांसी के लिए नुस्खा आपकी खिदमत में पेश करता हूं, जिसको बनाने का तरीका भी सारा मैं आपको बताऊंगा और इसको इस्तेमाल कैसे किया जाता है और खांसी में आपने कौन सा परहेज़ करना है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें, आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। शहद आपने 125 ग्राम, काली मिर्च 50 ग्राम, मुलट्ठी 50 ग्राम, सब्ज़ इलायची 50 ग्राम। ये जो तीन चीज़ें हैं, मुलट्ठी, काली मिर्च, सब्ज़ इलायची, इनका आपने पाउडर बना लेना। पहले ग्राइंडर में डाल के इनका पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद शहद में इस्तेमाल करना है, शहद में मिक्स करना है। तो ये वो इस खांसी के लिए है जो रात को तंग करती है, गोता लग जाता है। खांसी चाहे खुश्क हो, रेशे वाली खांसी हो, इन सब के लिए ये नुस्खा बेहद मुफीद है। आप इस नुस्खे को 1 चम्मच चाय वाला रात को नीम गर्म चाय के साथ या दूध पत्ती के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, और 1 चम्मच सुबह को खाने के बाद ये नुस्खा इस्तेमाल करना है। और इसको कम से कम 1 माह इस्तेमाल करें। खुश्क खांसी या काली खांसी, इसमें ये बेहद मुफीद है। इस नुस्खे को आप बनाएं और इस्तेमाल करें, और दूसरे दोस्तों को भी बताएं जो रात को खांसी आती है, खुश्क खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, उन सब के लिए ये बेहतरीन नुस्खा है। दोस्तों, परहेज़ जो आपने करना है वो ज़्यादा ठंडा पानी नहीं इस्तेमाल करना, खट्टी चीज़ का एहतियात करें। और जो आपने इस्तेमाल करना है वो नीम गर्म पानी सबसे बेहतर है कि नीम गर्म पानी इस्तेमाल करें या ताज़ा पानी इस्तेमाल करें। ठंडी चीज़ों का एहतियात करें। और दूसरा ये कि आपने खट्टी चीज़ें नहीं इस्तेमाल करनी, पराठे इस्तेमाल नहीं करने, चिकनाई का थोड़ा परहेज़ करें, आपको फ़ायदा मिलेगा। हमारे वीडियो देखने का शुक्रिया। आपका वीडियो देखने का शुक्रिया।